बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल माय फैशन स्टूडियो। तो कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आपको बहुत अच्छा रखे, बहुत अच्छा रखे। तो व्यूअर्स, आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त मैं नेट ब्लाउज़ की कलेक्शन लेकर आई हूँ। शेफन ब्लाउज़ के साथ नेट लेस डेकोरेट की गई है और उसके अलावा आप जो है नेट लेस के ब्लाउज़ भी देखिए इस कलेक्शन के अंदर। बहुत डिफरेंट स्टाइल की कलेक्शन है, बहुत डिफरेंट ब्लाउज़ के डिज़ाइन है, बहुत सारे आपको इसमें आइडियाज़ मिलेंगे, बहुत ही डिफरेंट तरह के। तो ये आप देख सकते हैं, इस तरह से आप कोई भी नेट का पैटर्न लेकर जो है वो नेकलेस का पैटर्न ले लीजिए या फिर प्रोजेक्ट पैटर्न ले लीजिए। इस तरह के नेकलेस लाइन जो है वो बने बनाए हुए भी मिलते हैं मार्केट के अंदर, और आप चाहें तो ये बनवा भी सकते हैं। कोई भी खूबसूरत सी आप नेट लेस फैब्रिक लेकर उससे आप ये डिज़ाइनिंग करवा सकते हैं। अपने किसी भी ब्लाउज़ में करवा सकते हैं, अपने किसी शर्ट में करवा सकते हैं, अपने किसी भी टॉप में करवा सकते हैं, किसी भी ड्रेस में आप इस तरह की डिज़ाइनिंग करवा सकते हैं। हम लोग जस्ट आप लोगों को आइडियाज़ देते हैं डिफरेंट तरह के कि किस तरह से आप अपने ड्रेस को बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल और खूबसूरत सा बना सकते हैं। बहुत ही आप लोगों को हम डिफरेंट से आइडियाज़ देते हैं, डिफरेंट से आप लोगों के लिए डिज़ाइनिंग लेकर आते हैं। बहुत ही मेहनत से हम आप लोगों के लिए लेकर आते हैं। हम पहले पिक्चर कलेक्ट करते हैं, तो आप लोग किस तरह से हमारे आइडियाज़ को कैरी करते हैं या किस तरह से आप हमारे आइडियाज़ को अपनाते हैं, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये इस कलेक्शन में आपके लोगों के लिए बहुत सारे आइडियाज़ हैं और आप ये देख सकते हैं। वेबसाइट का नाम है, आप इस वेबसाइट से तमाम ब्लाउजेस ख़रीद सकते हैं इजीली। उसके अलावा मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी एक नंबर दे दूँगी, आप चाहें तो उस नंबर से भी आप कांटेक्ट करके ब्लाउज़ ख़रीद सकते हैं। इस तरह के ब्लाउज़ स्कर्ट्स के साथ बहुत प्यारे लगते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। उसके अलावा जो बॉडीकॉन ड्रेसेस होते हैं उनके साथ भी ये बहुत प्यारे लगते हैं। शीट ड्रेसेस के साथ भी ये खूबसूरत लगते हैं, और जो पार्टी ड्रेसेस होते हैं, पार्टी ड्रेसेस के साथ भी जो फ्रॉक होते हैं, आप उन फ्रॉक के साथ ऊपर ये शर्ट्स बनाइए तो भी बहुत प्यारी और खूबसूरत ये लगेगी। डिस्क्रिप्शन में से आप नंबर देख सकते हैं, आप उस नंबर पर कांटेक्ट करके तमाम के तमाम डिज़ाइन और ड्रेसेस आप मंगवा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारे से ये ब्लाउज़ के कलेक्शन है नेकलेस के साथ। कैप स्टाइल में भी आप ये स्टिच करवा सकते हैं और आप ये रेडीमेड भी बने बनाए ले सकते हैं। एम्ब्रॉयडरी के साथ भी आपको ये नज़र आएंगे। इस तरह के ब्लाउजेस के साथ एम्ब्रॉयडरी बहुत प्यारी और बहुत ही खूबसूरत लगती है। आप अगर इसे और मज़ीद फैंसी बनाना चाहते हैं तो आप इसकी नेक में जो है वो कोई प्यारे से बंचेस लगा सकते हैं, बटन्स लगा सकते हैं बहुत ही खूबसूरत से। जैसे कि आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में बटन्स का बहुत ज़्यादा फैशन है, बहुत प्यारे से और खूबसूरत स्टाइल में बटन्स